हेलो बच्चों, तो आज हम करेंगे ए ई आई ओ में से आई की ब्लेंडिंग विद कॉन्सोनेंट्स के साथ। सबसे पहले हम जानते हैं कि 26 अल्फ़ाबेट्स होते हैं, उसमें से 5 वॉवेल होते हैं और 21 हमारे कॉन्सोनेंट्स होते हैं। तो एक कॉन्सोनेंट्स है और आई हमारा वॉवेल है, तो हमने एक वॉवेल यहाँ ले लिया है। ए ई ओ हम पढ़ चुके हैं, आज आई का टर्न है। तो बी प्लस आई, बी बी बी, बोलिए बे बे बिट। ई प्लस आई, से सिटी। डी प्लस आई, डी डी डाई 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 डाई, डी आई डाई। ई आई ए इट, ए इट। एफ आई फी फी फी। जी आई गे गे गिफ्ट। एच आई हे हिंदी। जे आई जी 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 जियो जी जी। के आई काई काई काइट काई काई काइट। एल आई लाई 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 लाइन लाई लाइन। एम आई माई माइट। एन आई नाई नाइट। पी आई पाई पाई। क्यू आई क्वीन। आर प्लस आई राइट, राइट। एस आई सिट। टी प्लस आई टाइट। वी प्लस आई वी। डब्ल्यू प्लस आई विंड। एक्स प्लस आई सिंग। वाई प्लस आई जिन। जेड प्लस आई जिप। जेड प्लस आई जिप। वी टी सी री क्वी पी मी ली की जी ही गी फी ई डी सी बी। तो इस तरीके से आप बच्चों को आई वॉवेल ब्लेंड कॉन्सोनेंट पढ़ाइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में यू की ब्लेंडिंग के साथ। यू वॉवेल ब्लेंड्स कॉन्सोनेंट्स। थैंक्स फॉर वॉच माई वीडियो।